पीसीबी पर चार्जिंग सॉकेट की सोल्डरिंग और डीसोल्डरिंग। अब हम चार्जिंग बेस, जिसे हम चार्जिंग कनेक्टर या चार्जिंग सॉकेट भी कहते हैं, उसे कैसे पीसीबी से निकाला जाता है और किस तरह से असेंबल किया जाता है, सोल्डरिंग या रीसोल्डरिंग कैसे की जाती है, इसके बारे में सीखेंगे। हॉट एयर गन कैसे इस्तेमाल करते हैं वह देखेंगे। उसे सबसे पहले ऑन करके जिस पुर्जे को हमें निकालना है उधर फ्लक्स लगा ले, जिससे वह जल्द से जल्द अपनी जगह से निकले। अब यह हॉट एयर गन चार्जिंग सॉकेट के बेस के बाजू से हम हाफ सर्कल में घुमाएंगे। ध्यान रहे, यह निकालते समय हमेशा आपके हॉट एयर गन में एयर कम हो, जिससे कि छोटे छोटे पुर्जे हैं वह ना उड़ जाए। यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने चार्जिंग सॉकेट को पीसीबी से अलग कर दिया है। यह चार्जिंग बेस के नीचे का हिस्सा है, जहाँ पे चार्जिंग सॉकेट की सोल्डरिंग होती है। अब इस बेस को हम फ्लक्स लगा लें और सोल्डर गन की सहायता से उसके बेस को साफ कर लें। जब भी आप नया चार्जिंग सॉकेट खरीदें और सोल्डरिंग करना है, तो सबसे पहले उस चार्जिंग सॉकेट को थोड़ा फ्लक्स लगा लें। फिर सोल्डर गन की सहायता से इसके सारे लेग्स को चमका लें। जिससे कि हमें हॉट एयर गन की सहायता से उसे लगाने में आसानी हो। अब हम फिर से इस हॉट एयर गन की सहायता से इसके बेस को हीट देंगे, जिससे कि यह सोल्डरिंग पतली हो जाए या पिघल जाए, तो उसी के साथ हमें यह चार्जिंग सॉकेट वहां पर फिट करना होगा। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने इस चार्जिंग बेस को फिट कर दिया है और यह आसानी से वहां पर फिट बैठ गया है।